विदिन 12 मंथ्स इज माई थर्ड फिल्म. सो आगे भी अभी ऐसा ही है स्केड्यूल, एवरी फोर मंथ्स में देर इज अ फिल्म. सो यू कैन नॉट बर्न लाइक अ कैंडल फ्रॉम बोथ हैंड्स, राइट? आई फील दैट आई गेट टू इन्वॉल्व विद द रिलीज एंड फ्रॉम माई कपल ऑफ यू फिल्म्स. अभी मैंने आई हैव डिसाइडेड टू जस्ट यू नो टेक इट ईजी. तो मैं वही एक्सरसाइज पे काम कर रही हूँ. सो लेट्स सी इफ आई कैन मैनेज दैट और नॉट. थैंक यू. नीना मैम, मैंने पिक्चर देखी नहीं बिल्कुल अभी तक, तो मैं एक तो बहुत क्यूरियस हूँ देखने के लिए. बस अभी वही है कि जल्दी से मैं देख लूँ, ऐसी फीलिंग है अभी. जैसी जी, मैं भी 2 साल से काम कर रहे हैं हम इस फिल्म पे. तो जब मुझे ऑफर हुई थी ये फिल्म, दो साल हो गए मुझे लगा ऑलरेडी अभी तक के, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और इस फिल्म की मैंने बहुत वेट की है. तो वो दिन आने वाला है, तो एक्साइटमेंट है बहुत अच्छे वाली. एंड रिचा, आई आल्सो हैवंट सीन इट. द 3 ऑफ अस आर गोइंग टू बी वाचिंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम टुडे एंड वी आर वेरी एक्साइटेड. फैंटास्टिक. विद दिस वी गोना ओपन द सेशन फॉर Q&A. सो वी हैव माइक्स. मे आई काइंडली रिक्वेस्ट यू टू प्लीज ओपन योर हैंड्स अप सो वी कैन हैंड ओवर द माइक्स टू यू फॉर द क्वेश्चंस. यस. हाय कंगना. हाय. Here, Simaya. Hi. You recently launched your production house. So, what do you have in mind? Like, what kind of films? And do you have any like certain actors you would like to work with? What is their planning like? Well, there are so many good actors. Yahi pe itne saare hain. But my first film called Ayodhya. For that, we have a specific cast in mind. I don't think it'll be appropriate ki unko batane se pehle main yahan bata. So definitely you guys will get to know about that. And the kind of films, as an individual, I think I would want to make the as an actor, I'm doing so well, and for me to step back and to do direction. And I will not be a factory producer. I will only be involved in my films as a producer, because I feel just being a director, sometimes you don't have the creative liberty, the kind of liberty. And that's the reason why I'm getting into production, but I'm sure I'll partner with other people as well. So the idea is to make landmark films of our times, and to not to get carried away with the pressure of wanting to just make film after film, or remakes, or just what the playing to the gallery. That's not what I want to do. So precisely what goes on in my mind and what I think as an individual, I mean, barring from a few interviews, nobody really knows that. You know, I am like an actor for hire. So these people come to me and they hire me and I go to the set and just do pretty much what I'm asked to do. You know, I can have a depiction, but nothing more than that. But as a creative mind, I think I'm an original thinker. You know, like I'm an independent thinker and nobody knows my mind yet. So I would want to just put that out there and have a lot more involvement than I already do. Thank you. Hello, ma'am. I'm from Zee News, Wahida. My first question is that you keep your stories very baby-like, whether it's Saif or Deepika. Do you ever get scared of taking panga? अच्छा, सो इज दैट अ स्टेटमेंट और अ क्वेश्चन? अ क्वेश्चन नहीं, मैं मुझे तो नहीं लगता मैंने कोई इसमें पंगा लिया है. टू से थिंग्स एज यू नो यू सी देम, उसमें कोई पंगा नहीं है. एंड आई थिंक हाई टाइम दैट वी कॉल स्टॉप कॉलिंग पीपल एंड देयर एक्सप्रेशंस आउटरेजियस, और स्टॉप टू सी इट दैट वे. सो आई हैव नॉट सेड एनी थिंग विच is out of the line. That's why pure, like I said, my own perception of the situation. And there's nothing outrageous about it. So I think every time a girl expresses herself, there is a lot of, you know, reactions from their surroundings. I think we've just got to take that easy, yeah. आपने अपना production house खोला है, उसके लिए पहले तो congratulations. आगे आपका क्या प्लान है इसके? I just replied to that. Seema ji, can you give her the video?
कंगना, आपने बहुत सारे सुपरस्टार के साथ आपने फिल्में की हैं अपने करियर में, सुपरस्टार्स के साथ आपने फिल्में की हैं यहाँ पर सुमन, तो अपने अभी हाल ही में अपना प्रोडक्शन हाउस खोला है, तो कभी आपके दिमाग में ऐसा रहा होगा कि मैं इस सुपरस्टार के साथ मैं फिल्म करूँगी, इसको तो मैं अपने इशारों पर नचाऊँगी, इसको मैं कट टेक स्टार्ट बस, तो ये सारी चीज़ें मैं शुरू करूँगी, तो ऐसा कुछ दिमाग में रहा है कभी भी आपके? आई थिंक दैट्स नॉट द आइडिया ऑफ बीइंग यू नो द कैप्टन ऑफ अ शिप और यू नो बीइंग द पर्सन इन चार्ज और रिस्पॉन्सिबल फॉर अ क्रू. यस, एन एक्टर इज वेरी वनरेबल, यू नो, व्हेन वी आर वेरी वनरेबल ऑन द सेट्स एंड यू प्रीटी मच पीपल समटाइम्स टेक दैट फॉर ग्रांटेड एंड दे would want to have that desire, and that's precisely what I don't want to do and don't want to be that person jo ki cut fat ye nacho ungliyon pe nacha and all that. That's not a good culture, and that happens a lot to young women, especially the ones who are from the outs, from, you know, who are outsiders. I condemn this culture, and a leader should be the most approachable and the most humble and the most disarming person on the sets. आमिर खान के साथ आपके अच्छे रिश्ते हैं, आपके अच्छे दोस्त हैं, और जाहिर सी बात है आप उनसे किसी न किसी राय पर आप उनसे सलाह मशवरा ले रही होंगी, तो कहीं ना कहीं इस प्रोडक्शन हाउस के साथ उनका भी खुद का एक प्रोडक्शन हाउस है, तो आगे जाकर क्या उनके साथ कोई फिल्म करना चाहेंगी या उनके प्रोडक्शन के तहत कुछ ऐसा कुछ प्लान है कंगना का? या डेफिनेटली वी डिस्कस्ड फ्यू आइडियाज़ विद आमिर सर, एंड इट विल बी I'm sure in future we are going to collaborate at some point. I think panga अगर किसी कोई प्रोडक्टिव चीज़ के लिए ले रहे हैं, जैसे मैं आजकल काफ़ी ये कह रही हूँ कि देश में काफ़ी दंगे हो रहे हैं, मगर दंगे नहीं करने चाहिए, पंगे लेने चाहिए, मगर देश हित में लेने चाहिए, जो देश के हित में हो, जो समाज के हित में हो, उसके लिए पंगे लेने चाहिए, और उसकी कोई लिमिट नहीं है, उसके लिए आप जितना भी जाओ, उस लिमिट से पार भी हो जाओ तो चलेगा, मगर वो जनहित में होना चाहिए, सबकी वेलबींग के लिए होना चाहिए, सिर्फ आपकी वेलबींग के लिए नहीं. जी, मैंने एक गाना गाया है इसमें, और शंकर सर का, शंकर एहसान लॉय उनका म्यूज़िक है, और जावेद सर के गाने लिखे हुए हैं सारे, और जो मैंने गाया है वो मैंने एक रिप्राइज वर्जन गाई है गाने की, एक्स्ट्रा एक गाना गाया है जिसका म्यूज़िक गौरव एंड कार्तिक ने किया है, बट कंपोजिशन एंड लिरिक्स जावेद सर के हैं और कंपोजिशन शंकर सर की है, और बाकी 5 गाने हैं जिसके बारे में ज़्यादा अच्छा बता सकते हैं मैम. हाँ जी, मेरा गाना एक है इसमें सर. जी, मेरे लिए अभी तक पैरेलल चलती आ रही हैं दोनों चीज़ें. अगर एक्टिंग की बात की जाए तो जितनी भी फिल्में मैंने आज तक की हैं वो मेरे गानों से मुझे ऑफ़र हुई हैं. जो मेरी पहली पंजाबी फिल्म थी वो भी मेरे गाने के बाद मुझे ऑफ़र हुई थी, और जो मेरी पहली बॉलीवुड फिल्म थी इससे पहले एपी फिर भाग जाएगी, वो भी मेरा गाना देख के, गाने का वीडियो देख के मुझे वो फिल्म आई थी, और यही बोल सकता हूँ कि मेरे दोनों पैरेलल चल रही हैं, और मेरी सिंगिंग की वजह से ही मुझे इन एक्टिंग करने का मौका मिल रहा है. सो मेरे लिए दोनों अच्छी हैं. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू. मैं अमित अमर उजाला से सभी कलाकारों से जानना चाहूँगा कि आपको क्या लगता है कि इस फिल्म का किस तरह का असर समाज पर पड़ेगा, किस तरह का रिएक्शंस देखने को मिलेगा, मतलब वो जो आपके दिमाग में है और किस तरह का रिएक्शंस आ सकता है उसके बारे में प्लीज़ बताइए. मैं अभी बताने की स्थिति में नहीं हूँ, मैंने पिक्चर देखी नहीं, सो आई थिंक अश्विनी कैन आंसर दिस बेटर. या मुझे ऐसा लगता है कि पंगा 7 इयर्स से लेके 70 इयर्स तक सबके लिए है, और हर एज ग्रुप, हर मैन, वुमन, हस्बैंड, सन, ये सबके लिए है, क्योंकि माँ सबके ज़िंदगी में होती है, और हम सब ने कभी ना कभी अपने माँ के साथ ऐसा कुछ किया रहेगा जो हम रियलाइज़ भी नहीं करते हैं. और एक रियलाइजेशन आता है जब आप थोड़ा पीछे हटते हो और देखते हो कि उनको भी उतनी इम्पोर्टेंस चाहिए जितना वो हमको इम्पोर्टेंस देती है. सो ये सब के लिए है. नो, दिस इज संदीप फ्रॉम हिंदुस्तान टाइम्स. आई
Kangana, you're the best actress as far as, you know, the industry is concerned. I personally feel that, you know, this amount of adulation and the adoration that you receive for the work you do and the way you do it, to a certain extent kind of backfires on the personal front. For instance, jaise Jassi ne kai dafe interviews mein bola hai ki bahut jano ne, I mean, while he was giving interviews for various portals, bahut jano ne unse pucha ki Kangana ke saath aap kyun kaam kar rahe, because she'll be very dominant and she'll not be able to, you'll not be able to cope up with and all of that. But later on, he refuted all of those things straight away. So to a certain extent, do you feel that these statements that are made against you, you know, they kind of affect you, I mean, do they affect you personally and mentally for that matter? I think definitely when jab aapka ek personal experience hota hai aur mujhe lagta hai jo aap khud hote hain wo aap duniya ko us tarike se dekhte hain, us nazariye se dekhte hain, aapka nazariya is directly proportional to you know, your own personality. तभी तो शीशे में जो आप देखते हैं वो खुद ही को देख सकते हैं ना. तो जब भी वर्ल्ड लाइट मुझ पे गिर रही है तभी तो रिफ्लेक्ट होकर आपकी आंखों में जा रही है, यू नो. सो आई थिंक हम जो खुद होते हैं हम दुनिया को वैसे देखते हैं. तो मुझे सभी बहुत विश्वसनीय लगते हैं सबसे ज़्यादा. तो पहले तो मुझे सब मैं सबकी बातों का विश्वास करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि यू नो ये मुझे वो सब समझ ही नहीं आता कि बोलना कुछ, करना कुछ, देखना यहाँ, जाना वहाँ, वो सब मतलब एक अलग साइंस है, मुझे नहीं समझ आती. सो और कभी कभी जब ये एक बहुत ही हार्श रियलाइजेशन होती है कि दुनिया मुझे कैसे देख रही है या क्या कर रही है, तो इट कम्स लाइक अ बिग स्लैप ऑन योर फेस, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम तो आप अपने ही आप से खुद को दुनिया एक्सपीरियंस कर रहे हैं, राइट. आप दुनिया की नज़रों से दुनिया एक्सपीरियंस नहीं कर सकते, आप सिर्फ अपनी ही आँखों से देख सकते हैं. सो कभी कभी बहुत शॉकिंग लगता है कि ये क्या था, मतलब वाओ, इतना कोई किसी के प्रति इतना ज़्यादा प्रिजुडिस कैसे कोई रख सकता है. तो कई बार बहुत ज़्यादा चिंता भी होती है इस बात की कि ये क्या है और किस तरह से ये मेरा वो बना के रखा हुआ है इमेज. तो एक मुझे याद है कोई एयरपोर्ट पे जो रिसीविंग स्टाफ होते हैं, तो उन वो लोग अपना एक्सपीरियंस अब एक्टर्स के साथ में बता रहे थे. तो जर्नलिस्ट उनसे अलग अलग क्वेश्चन कर रहे थे, तो मतलब ये कैसे हैं, ये कैसे हैं, ये कैसे हैं. तो जब मेरे बारी आई तो उन्होंने कहा, कंगना कैसी है, क्या वो साइको है? तो आपको लगा कि यू नो व्हाट काइंड ऑफ अ क्वेश्चन इज दैट. सो ऑफ कोर्स उस टाइम पे आपको लगा कि दैट्स सो अनफेयर कि किसी को ऐसे एड्रेस करना या किसी के बारे में इतना एक्सट्रीम विचार रखना. ये थोड़ा कम हुआ है अभी तो लोगों को यही लगता है कि मैं साइको हूँ या अग्रेसिव हूँ. मगर जब मैं नई आई थी, जब आप बाहर से आते हैं तो उनको लगता है कि मतलब शायद आप माँ बाप से नहीं जन्मे हैं, किसी पेड़ से टपके हैं. यू नो, जिस तरह से आपके बारे में बातें होती हैं, जिस तरह से आपको परसीव किया जाता है, इट्स कम्प्लीटली डिफरेंट, बिजार, कम्प्लीटली बिजार. लाइक व्हेन माई सिस्टर गेव बर्थ टू हर चाइल्ड, शी सेंट मी फ्यू पिक्चर्स एंड शी इज़ लाइक, आई वॉन्ट टू पोस्ट दैम. I said, you're in the hospital bed and they have cut you open. Why do you want to post it? She's like, because tomorrow they will say that this is not your child. She's like, looking at the media, I'm 100% sure they will say, ek to he is so white and like you, they will say, ye isne yahan transfer kar diya. So I'm like, how you think? So zigzag, but very likely to happen. Kyunki wo ek to curly baal and itna pale. सो शी इज़ लाइक, ये तो मेरा बच्चा लग ही नहीं रहा, एंड मोर लाइकली पीपल विल से इसका ही होगा, इसने इसको दे दिया. सो लाइक दैट वी आर कॉन्स्टेंटली लिविंग इन अ सर्टन फियर कि यू नो कौन कहाँ से हमें क्या बोल देगा. वही अगैन लाइक मच्चे सीन मी थ्रू फेजेज, जहाँ पे मेरे घर में काले पर्दे हैं, काली दीवारें हैं, उसमें काला जादू होता है. लाइक दैट वॉज द टाइम माई सिस्टर ओपन द डोर्स एंड शी इज़ लाइक, आई वॉन्ट मैगजीन्स टू कवर योर हाउस. Because what, you know, like, I'm not a person who will bring magazines into my house, you know, like, she's like, no, now I will tweet everything, everywhere you go, what you eat. Because how can you go on every platform and be like, you know, be so defensive? Life becomes so difficult. Does that happen to anybody who's from the film industry? It does not. So it's a very scary thing how outsiders are perceived and what all she, now she's constantly on Twitter. You must have seen that. 2 years ago, she didn't have time for all that. But she's so protective also because of the bizarre things people talk about outsiders.
me feel that, you know, everybody sitting over here knows it for a fact, that you are perhaps, as far as acting is concerned, there is barely anyone who can beat you at that. So, you know, given the fact that it is a fact, now given this fact, to a certain extent, do you feel that it is, to a certain extent, very necessary for you to get justified in front of, you know, in front of the media, in front of everyone for that matter, the other actors in the Bollywood industry? Is it very necessary for you to be, if I'm wrong, nobody, if I'm right, nobody should call me wrong. If I'm, or I know it for myself that I'm right. Is it necessary for you to kind of have the justification for that matter? Well, to be honest, I think your work is a reflection of your inner world. I do feel that all the love that I have is maybe, no matter how media perceives me or film industry treats me, but I'm so loved by people. Essentially, that's what matters. But my family feels that it's very harsh. Sometimes the news gets very harsh, so they feel the need of, you know, wanting to post things and pictures. And even when I'm in my personal space, she's always posting my pictures, and I'm like, what is this? I don't feel the need, but my family feels that it's important. Hi, Richa. Hi. He already, sir, ki haal hai thoda? Theek. Mujhe bahut maza aaya kyunki humne ek naya sport sikha aur uske liye kafi training ki aur mujhe man tha अश्विनी मैम के साथ काम करने का. उन्होंने बहुत कम अरसे में अपना एक स्टाइल इस्टेब्लिश किया है जो कि बहुत रिस्पेक्टेड है. और उसके अलावा इस वक्त स्टेज पे जितने लोग बैठे हैं मैं उनकी बतौर आर्टिस्ट बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ. तो मुझे लगा इस प्रोजेक्ट के साथ जुड़ना चाहिए. और हालांकि इसमें लीड कंगना है और काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा कि वो ऑलरेडी हैं लीड में तो तुम यूँ क्यों करी हो. मुझे लगा ये कैरेक्टर इंटरेस्टिंग है. थैंक यू. हाई दीपक या फ्रॉम फिल्मी फेम. मेरा सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशन टीम पंगा, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं. आप ये टीम देख के लग रहा है कि फिल्म पंगा लेगी बाकी फिल्मों से. मेरा सवाल कंगना जी आपसे है इस आपके किरदार के बारे में कि सबसे पहले तो आपने इसमें एक माँ का किरदार किया है. आई थिंक आप दूसरी बार एक माँ का किरदार है ना फिल्म में प्ले कर रही हैं. और जो खेल कबड्डी है जो एक ज़माने में वैनिश हो चुका था जो वापस आ रहे हैं, तो क्या इंटरेस्टिंग पार्ट था आपको इस कैरेक्टर को चुनने के लिए? आई थिंक एक तो मदर होती हैं, यंग मदर, और आजकल जो कंटेम्प्रेरी कपल्स हैं उनकी लाइफ कितनी डिफरेंट है पहले की लाइफ से. और ख़ासकर जो न्यूक्लियर फैमिलीज़ हैं, जॉइंट फैमिलीज़ में मदर्स को और भी ज़्यादा सपोर्ट होती थी, अब उतना भी सपोर्ट नहीं रहा. तो आई पर्सनली फील दैट इट्स वेरी क्लोज टू अश्विनी मैम. उनकी ये लाइफ का बहुत ही निजी एक्सपीरियंस है. मगर मेरे लिए बहुत बहुत अच्छा अनुभव रहा कि एक बच्चे के साथ. और आजकल के बच्चे बहुत डिफरेंट हैं. अश्विनी मैम मेल्स भेजती हैं उनको व्हाट्सएप पे, उनके पूरे स्कूल के फंक्शन प्लान करती है, उनके कॉस्ट्यूम्स, उनके स्कूल जो भी होते हैं, और उनके ग्रुप्स हैं उनके साथ में. बच्चे इतना कल बता रहे थे कि उनको अमेज़ॉन पे शॉपिंग करते अपनी गेम्स की. ये सब हम लोगों का बचपन ऐसा नहीं था. और आजकल के बच्चे इतने, मतलब 8 साल की उम्र में वो एक कंप्लीट ह्यूमन बन गए होते हैं ना. उनकी जो डेवलपमेंट है पूरी मेंटल इमोशनल, एक अलग एक्सपीरियंस था. जब मैंने इनके फैमिली को देखा आई वॉज टेकन अबैक. बट दैट वर्ल्ड इज़ ऑल्सो वेरी ब्यूटिफुल फॉर मी टू बी एबल टू अंडरस्टैंड एंड टू नो अबाउट. हेलो, दिस नीना गुप्ता. आप काफ़ी समय से बॉलीवुड इंडस्ट्री में हैं, तो अब जाकर आपको बहुत अच्छे रोल मिल रहे हैं, तो क्या कहेंगी आप इसके बारे में? भगवान को पहले, सबसे पहले शुक्रिया अदा करूँगी कि मेरा टाइम आ गया है, देर से आ गया है ना. फिर मैं सोचूं, किसी ने मेरे को लिख के दिया था, मैं जो सोच रही थी मैं डालूंगी इंस्टाग्राम में. मैं आजकल बहुत इंस्टाग्राम की वो हो गई हूँ, नशा आ गया है कि मेरा टाइम आ गया है. फिर मैं सोचूं मेरा टाइम मुझे छोड़ के गया ही कब था. मैं ही लंबी छुट्टी पे थी, काम पे ध्यान दिया ही कब था. पंगा है. सो इट्स वेरी नाइस जो मुझे अभी काम मिल रहा है, बहुत खुश हूँ. कंगना जी, आपसे पूछना है,
इस फिल्म का टैगलाइन जो सपने देखते हैं वो पंगा लेते हैं, इसके बारे में आप कुछ विस्तार से बताएं। ये तो मेरी जिंदगी की फिलॉसफी है। देखिए आपको, मुझे लगता है आपको कुछ भी जिंदगी में जो बहुमूल्य है वो आपको ऐसे खाली पीली में नहीं मिलता है, क्योंकि वो किसी और के पोजेशन में होता है, राइट। हर एक वैल्यूएबल चीज़ सबको चाहिए होती है, चाहे वो कोई पोजीशन हो या चाहे कुछ भी हो वो दुनिया में। तो आई थिंक हर चीज़ के लिए आपको फाइट करना पड़ता है, बट आई ऑल्सो फील दैट यू शुड चूज़ योर बैटल्स, शुड नॉट बी अ पेटी फाइटर, सम थिंग्स यू शुड लेट गो, एंड यू शुड हैव ओनली 2 to 3 गोल्स इन योर लाइफ कि दिस आई वॉन्ट टू डू, एंड यू नो, सो आई थिंक एज लॉन्ग एज यू नो कि दिस फाइट इज़ वर्थ इट। जैसे मैं मेरे गुरु का कल मैं कोई वीडियो देख रही थी सदगुरु जी का, और वो वैसे बात कर रहे थे कि यू नो, आप जब अपने डेथ बेड पे हो तो जो भी आपने अपनी फाइट की हो लाइफ में, विल इट बी रेलेवेंट, हमेशा ये सोचें। मतलब कई लोग तो ऐसे हैं जो उनको 18 साल में उनके जो ड्रीम थे जो वो फाइट कर रहे थे, आज वो खुश नसीब हैं कि वो पूरा नहीं हुआ। एंड दैट इज़ ऑल्सो ट्रू कि सो मैनी टाइम्स वी हैव थिंग्स इन लाइफ जो वी लुक बैक लाइक थैंक गॉड वो नहीं हुआ, यू नो। सो नहीं तो यू वुड हैव बीन लाइक ऑल द लव स्टोरीज आई वॉन्टेड टू हैपन, यू नो, द पीपल आई वॉन्टेड टू मैरी, मतलब बच गए। तो द फाइट शुड बी वर्थ इट, वो पंगा नहीं लेना है फिर, उसको छोड़ दो, अगर वो छूट गया तो छोड़ दो, आगे बढ़ो, यू नो। सो आई फील यू द फाइट शुड बी वर्थ इट, एंड इट शुड ऑल्सो हैव, यू शुड ऑल्सो विदस्टैंड द टेस्ट ऑफ टाइम, थोड़ा सा आई थिंक वन शुड हैव दैट क्लैरिटी। जी अश्विनी जी, मेरा सवाल आपसे है, जहाँ तक मेंबर्स, आई एम सो सॉरी फॉर इंटरप्टिंग, लास्ट टू क्वेश्चंस, प्लीज कंटिन्यू। जहाँ तक देसी जड़ों का सवाल है, तो हमारे देश में आज मल्टीप्लेक्स में भी इस तरह की फिल्में अच्छी लगती हैं, लोगों को कामयाब हो रही हैं, लेकिन जहाँ तक खेलों का सवाल है, देसी खेलों का सवाल है, तो हॉकी के ऊपर इतनी फिल्में बनी लेकिन अब तक हॉकी को वो स्थान नहीं मिला जो क्रिकेट को मिला है। तो क्या आपको ऐसा लगता है कि ये जो आपकी फिल्म है वो कबड्डी को एक अच्छा मुकाम दिलाएगी? थैंक यू फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन मैम। हमने कबड्डी इसके लिए चुना क्योंकि हमको ऐसा लगा कि वुमेन्स कबड्डी हम सब ने एक टाइम पे तो खेला है, हम सब ने मेंस कबड्डी वुमेन्स कबड्डी तो खेला ही खेला है, पर हमारी जनरेशन को ये गेम के बारे में कुछ पता ही नहीं है। हमारी जनरेशन को ये पता है कि फुटबॉल क्या होता है, क्रिकेट क्या होता है, वॉलीबॉल क्या होता है, बास्केटबॉल क्या होता है, पर उनको अगर कबड्डी बोलेंगे तो उनको पता ही नहीं, हॉकी भी उनको पता नहीं था। तो मुझे ये फिल्म इसके लिए भी बनानी थी क्योंकि मुझे यंगर जनरेशन को बोलना था कि दिस इज़ आर ओल्डेस्ट गेम इन द कंट्री एंड दिस नीड्स टू बी सीन। अभी इसका क्या फ़ायदा होगा, हमने जिस तरह से लिखी है ये कोई रियल लाइफ पे बेस्ड नहीं है, ये कोई ऑटोबायोग्राफी नहीं है जैसे स्पोर्ट्स फिल्में होती हैं। हमने बहुत सारे चीज़ें ऐसी लिखी है फिल्म में जहाँ पर हम सोचते हैं कि ऐसा होना चाहिए, तो वो एक बहुत बड़ी बात है कि ऑलमोस्ट लाइक हमने एक प्लानिंग दिया हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए, और अगर वो हर स्कूल में हर, जैसे जिमनास्टिक्स अभी थोड़ा सा बड़ा हो रहा है, वैसे अगर हर हमारा जो गेम्स है वो बड़ा हो जाए, एटलीस्ट फ्रॉम स्टार्टिंग फ्रॉम स्कूल लेवल, तो अच्छा होगा। नीना जी, मेरा सवाल एक आपसे है, आपने अपनी ज़िंदगी, उसके जो मायने, उनकी जो चीज़ें हैं वो खुद तय की हैं, और फाइनेंशियली हो या कुछ भी हो, आप हमेशा इंडिपेंडेंट रही हैं, लेकिन इस फिल्म में जो आपका कैरेक्टर है और ख़ासतौर पे अपनी बेटी के प्रति, क्या वो उस सकारात्मक, जो सकारात्मक सोच है उसको आगे ले जाता है, या फिर वो थोड़ी सी दकियानुसी है कि शादी हो गई है तो उसको घर पे रहना चाहिए, लड्डू बनाने चाहिए एंड ऑल? नहीं, मैं भी लड्डू बनाती हूँ, पर मैं मॉडर्न भी कहलाती हूँ। सो आई थिंक जो कैरेक्टर ये है, जो कैरेक्टर इस फिल्म में मेरा है, वो उससे सब माएँ आइडेंटिफाई करेंगी। जैसे जब मैंने देखा है जो बाहर हिंदुस्तान से बाहर जो लड़कियों की शादी होती है, तो जब बच्चा होता है तो माँ को बुलाती हैं, वो बेचारी माएँ 4-4, 6-6 महीने रहती हैं, ना उनको इंग्लिश आती है, ना उनको ड्राइविंग आती है, बस वो नौकरानी जैसे घर में काम करती रहती हैं, कुछ कभी बाहर ले गई बेटी तो गई या दामाद। सो और वो हमेशा कहती है अब तेरा अगला होगा तो मैं नहीं आऊँगी, हमेशा कहती है, पर अगला होता है तो फिर जाती हैं। सो माई कैरेक्टर इज़ द सेम लाइक ऑल ऑफ अस वुमेन, वेदर आज मैं माँ हूँ या मेरे से यंगर माँ है, या जो कंगना ने प्ले किया है वो भी कल को अपने बच्चे के साथ वैसी ही होगी। सो इट इज़ अ वेरी यूनिवर्सल मदर, मतलब मदर इंडिया है। मुझे सिर्फ ऐड करना है इसमें कि हम
ऐसे मुकाम पे पहुँचे हैं जहाँ पे वी आर अ प्रोग्रेसिव कंट्री, क्योंकि द न्यू एज इंडिया इज़ द मिडिल क्लास इंडिया, जहाँ पे उन्होंने सब कुछ देखा हुआ है. पर हम प्रोग्रेशन और रिग्रेशन के बीच में हैं, जहाँ पे हम थोड़े कन्फ्यूज्ड हैं अभी कि हमको प्रोग्रेस करना है, पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जहाँ पे हम थोड़े से रिग्रेसिव हो जाते हैं वहाँ पर, क्योंकि पेट्रियार्कल सोसाइटी है, थोड़े से नॉर्म्स है, थोड़े से सोशल सोसाइटी में रहते हैं जहाँ पे एक पॉइंट ऑफ व्यू हमेशा होगा थोड़े चीज़ों पे. सो दैट्स द डिफरेंस. This is the last question. Hi, Kangna. My question is for you is that, you know, बहुत बार आपको ऐसा लगता है कि आपका जो statement होता है उसको misinterpreted किया जाता है. इस बार सैफ अली खान का जो statement है आपको ऐसा लगता है उसे भी misinterpreted किया गया? हाँ, मैं headline पढ़ी हुई, lashed out. पता नहीं और क्या खरी खोटी सुना दी. So I don't think you know, like I said, अगर उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया तो मैंने भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा. तो ऐसा कुछ खरी खोटी सुनाया, ये सब आई थिंक कुछ सेंसेशनल बहुत ज़्यादा हो जाते मीडिया, बट कहीं ना कहीं हमारे देश के जो रीडर्स हैं उनका टेस्ट भी कुछ ऐसा ही है, फिर क्या करें. सो दैट गोज, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ मीडिया का ही, उस पर क्लिक्स इतने आते हैं, इतने पॉपुलर हो जाते हैं, अगर कंगना लैश्ड आउट तो वो पूरा जो साइकोटिक बिहेवियर है वो सब सब पूरा जस्टिफाई हो जाता है. तो वो है, बाकी आई जस्ट फील दैट अगर आप मुझसे कुछ सवाल पूछते हैं और आप ये अपेक्षा रखते हैं कि जवाब ना दे तो बेटर है, तो वैसा तो फिर आप मुझसे पूछिए ही मत, क्योंकि जैसे मुझे कहा, मैंने कहा जाना इधर देखना उधर बोलना कुछ करना कुछ, आई एम नॉट दैट पर्सन. यू नो, आपने पूछा तो मैं बताऊँगी. थैंक यू सो मच मेम्बर्स ऑफ द मीडिया फॉर रीचा. यू नो, काफ़ी बार ऐसा भी कहा गया है कि कंगना की को स्टार्स के साथ नहीं जमती हैं. अब जब आपने कंगना के साथ काम कर लिया है, इस स्टेटमेंट को किस तरीके से देखती हैं? आई थिंक ये एक वो होता है इंडस्ट्री का पुराना, ये मतलब गौरवशाली परंपरा है कि जब दो एक्ट्रेसेस साथ में काम करती हैं तो कैट फाइट, इसकी शर्ट मेरी शर्ट से सफ़ेद कैसे, ऐसी न्यूज़ आइटम्स आती हैं. पर मैं ये भी कहूँगी कि ज़रूरी नहीं कि आपके हर प्रोजेक्ट पे बहुत अच्छे दोस्त बने, बट यू आर ऑलवेज सिविल इनफ, कॉर्डियल इनफ टू वर्क विद पीपल एंड मूव ऑन एंड हैव अ प्लेजेंट एक्सपीरियंस. तो मैं यही कहना चाहूँगी. कंगना, थैंक यू सो मच मेम्बर्स ऑफ द. कंगना, आपने हर उस पॉलिटिकल या सोशल इशू पे बात रखी है बेबाक ढंग से, जो एक आम आदमी से सरोकार रखती है. आपने जेएनयू पे बात की, सीए पे बात की, हाल ही में निर्भया, फिर भी मेरा स्टूडियो कहता है मीडिया से बात करो. मैंने कहा सारी तो मैंने बात कर ली. और क्या मतलब, ऐसा कोई मुद्दा नहीं है जिसका मैंने आंसर नहीं दिया हुआ है. जी, हाल ही में निर्भया पे जो, अच्छा ये रह गया था. अच्छा ओके, बताइए. जो वर्डिक्ट आया उस पर आप क्या कहना चाहती हैं, और ये क्या आपको लगता है कि इस तरीके से जो कोर्ट की तरफ से वर्डिक्ट आ रहे हैं उससे रेप कम होंगे, या फिर जो आम मानसिकता है लोगों की विमेन के प्रति वो कम होगी उनको हैंग करने का? दोस्त जो भी, एक तो वो माइनर था, उसको माइनर कहते हैं जो रेप करता है, जो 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 कि रेप करने के काबिल है, वो कौन से उससे माइनर बनता है? वो कौन से, कौन सा स्टैंडर्ड इन लोगों ने बनाया हुआ है जो उसको माइनर बता रहे हैं? जो बंदा रिप्रोड्यूस कर पा रहा है, रेप कर पा रहा है और इस तरह की हरकतें कर पा रहा है, तो सबसे पहले वो माइनर है ही नहीं. ऊपर से ऐसे ऐसे लोगों को चौराहे पे मारना चाहिए, उनको वहाँ पे हैंग करना चाहिए ताकि सबको पता चले कि क्या होता है रेप और क्या उसकी सज़ा होती है. और ये कोई इतने सालों बाद इतने सालों बाद वो माँ भी इतनी सफ़र कर रही हैं, उनके पिताजी इतने सफ़र कर रहे हैं, पूरी फैमिली की क्या हालत होगी, उनका अभी क्या बचा होगा इतने सालों में उनका संघर्ष कर करके, कहाँ जाएंगे वो गरीब लोग, पैसे हाई कोर्ट से सुप्रीम, कहाँ कहाँ जाएंगे वो? मतलब ये कैसा समाज है? तो मुझे तो नहीं लगता कि इन लोगों को ऐसे चुपचाप मार देना चाहिए. तो ऐसे मारने का क्या फ़ायदा जब आप एग्जाम्पल ही सेट ना कर पाए? उन लोगों को चौराहे पे हैंग करना चाहिए, चौराहे पे मारना चाहिए सबके सामने. Members of the media, thank you so much for the questions. We are now going to request the star cast for the photo opportunity. Let's see the film now. We are all very anxious. Hamara aaj show hai aur aap log bhi shayad kal film dekh rahe hain. Yes. Hi,
Kangana, at the same time, there are certain, I mean, there is a lady in the country who is saying that just like Priyanka Gandhi, even Nirbhaya's mother should forgive. Us lady ko un ladkon ke sath 4 din jail mein rakho. Unko rakhna chahiye. Usko zarurat hai. कैसी ऐसी औरतें होती हैं जिनको बड़ी दया आती है और ऐसी ही औरतों की कोख से ऐसे निकलते हैं दैशी दरिंदे ये भी किसी के कोख से ही निकले हैं उन्हीं की कोख ऐसी होती है जो ऐसा सोचती है जिनको सिंपैथी आती है प्यार आता है इन पे दैशियों पे खूनियों पे मेंबर्स ऑफ द मीडिया थैंक यू फॉर द क्वेश्चंस वी आर नाउ रिक्वेस्टिंग ऑल ऑफ यू टू जॉइन अस फॉर द फोटो सेशन